अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अनदर वीडियो। आज की वीडियो में हम बात करेंगे हेयर कंडीशनर की, जिसको हम अपने घर में तैयार करेंगे, वो भी बिल्कुल फ्री। ठीक है, जिन चीज़ों से हम इसको तैयार करेंगे ये दोनों चीज़ें हमारे घरों में ऑलरेडी मौजूद होती हैं, तो लिहाजा अब आपको हेयर कंडीशनर जो है वो किसी भी ब्रांड का ख़रीदने की ज़रूरत नहीं। अगर आपके बाल जो हैं वो बहुत ज़्यादा रूखे सूखे हैं, चूँकि गर्मी है तो हम बहुत ज़्यादा बाथ लेते हैं, जिससे क्या होता है हमारे बाल जो हैं वो बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं। तो अगर आपके बाल जो हैं वो बहुत ज़्यादा खुश्क हैं, रफ़ हैं, आपके बाल जो हैं वो सिल्की नहीं हैं, तो ये रेमेडी आप सभी लोगों के लिए है। इसके लिए हमें सबसे पहले जो चीज़ चाहिए वो कोकोनट ऑयल, किसी भी ब्रांड का आप ले सकते हैं। मैं यहाँ पे पैराशूट का ले रही हूँ। पैराशूट का कोकोनट ऑयल लेने का फ़ायदा ये है कि ये आपके बालों को बहुत ज़्यादा सिल्की बना देता है। इसके ऊपर मेंशन है कि ये आपके बालों की केराटिन को बेहतर करता है। सेकंड जो हम इसके लिए लेंगे वो है विटामिन ई के कैप्सूल। बड़े इजीली अवेलेबल हैं, 5-10 रुपए में इजी आपको मिल सकता है। तीसरी चीज़ जो हम इसके लिए इस्तेमाल करेंगे वो है जी एलोवेरा जेल। आप नेचुरल एलोवेरा जेल लें तो सबसे बेस्ट है, मगर अगर आप आर्टिफ़िशियल एलोवेरा जेल लेते हैं तो वो भी बहुत ही ज़बरदस्त है। ठीक है, तो सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने यहाँ पे 1 चम्मच जो है वो कोकोनट ऑयल लेना है। ऑयल क्या करेगा, कोकोनट ऑयल ये आपके बालों को मॉइस्चराइज़ करेगा। ठीक है, बाल जिनके ऊपर ड्राइनेस आ चुकी है वो ख़त्म होगी। ठीक है, बालों के अंदर सिल्कीपन आएगा। सेकंड चीज़ जो आप इसमें ऐड करोगे वो है एलोवेरा जेल। जितना आपने कोकोनट ऑयल लेना है उतनी ही आपने इसके अंदर जेल लेनी है। आप ये भी कर सकते हैं कि जेल जो है वो 2 चम्मच भी ले सकते हैं। ठीक है, तो एलोवेरा जेल आप सभी लोग जानते हैं कि हमारे बालों को स्मूथ करती है, बालों को नर्म बनाती है, चमकदार बनाती है। ये भी हमारे बालों के अंदर जो है स्मूथनेस लाती है। दोनों चीज़ों को डालने के बाद आपने इनको अच्छे तरीके से मिक्स करना है। तो जो जो ही हम दोनों को मिक्स करेंगे तो आप देख सकते हैं विदिन 2 मिनट्स ये कंडीशनर की फॉर्म में आ चुका है। अब यहाँ पे आपने एक और चीज़ ऐड करनी है जो आपने पहले नहीं ऐड की, वो है जी विटामिन ई का कैप्सूल। विटामिन ई जो है ये हमारे बालों के लिए बहुत बेस्ट होता है। अच्छा, इसको विटामिन ई को ऐड करने का सबसे बड़ा मकसद ये है कि अक्सर औक़ात जो है हम अपनी डाइट में विटामिन ई की कमी जो कर देते हैं, उससे हमारे बाल जो हैं वो ठीक तरीके से ग्रो अप नहीं करते। तो इसीलिए यहाँ पे हम डालेंगे विटामिन ई का कैप्सूल, ताकि जो हमारी खुराक में कमी है वो इस तरह पूरी हो सके। वैसे वो कमी इस तरह पूरी तो नहीं हो सकती, मगर फिर भी हमारे बालों के लिए काफ़ी ज़्यादा जो है वो इसमें बेहतरी हो सकती है। एक कैप्सूल जो है वो हम इस कंडीशनर के अंदर डालेंगे और सभी को अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। अच्छा, अब मैं आपको इसको लगाने का तरीका बताती हूँ। आपने इसको लगाना कैसे है? आपने जब भी नहाना है, नहाने से पहले आपने इसको 2 घंटे लगाना है। अगर आप नहाने से पहले नहीं लगा रहे तो नहाने के फ़ौरन बाद आप इसको लगाएँ, बालों में 10 मिनट के लिए छोड़ दें और अगेन इसको वॉश कर दें। वॉश करना इसको इसलिए ज़रूरी है कि ज़्यादा देर तक जब आपको आजकल के मौसम में इसको लगाएँगे तो इससे सम टाइम जो है वो बंदे को चक्कर आना भी स्टार्ट हो जाते हैं, क्योंकि ये जो ब्लड सर्कुलेशन है ये उसको फ़ास्ट कर देता है। ठीक है जी, तो इसके अलावा आप इसको स्टोर भी कर सकते हैं। इस हेयर कंडीशनर की अगर स्टोरेज की बात की जाए तो हम इसको 2 माह तक स्टोर कर सकते हैं। ठीक है जी, जब चाहें आप इसको अप्लाई करें। आप इसको रूम टेम्परेचर पे भी रख सकते हैं, इसके अलावा आप इसको फ्रिज में भी रख सकते हैं। उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफ़िज़।